كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فعن أم عطية رضي الله عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا ننوح. يا حضرت أم عطية رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے متعلق بار بار گزرا، یہ کہتی ہیں کہ اخذ علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا ننوح، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے عہد لیا تھا، وعدہ کیا لیا ہم سے کہ ہم لوگ کبھی بھی میت پر نوحہ نہ کریں، نوحہ کرنے سے ہم اپنے آپ کو بچائیں، اللہ ننوح. حدیث متفق علیہ ہے. نبی علیہ السلام جب عورتوں سے بیعت کر رہے تھے تو ام سلمہ کہتی ہیں اللہ کے رسول نے یہ بیعت بھی لیا کہ اس بات پر بیعت کرو کہ تم لوگ نوحہ نہیں کرو گی مردوں پر. ہاں، نوحہ کس کو کہتے ہیں؟ جاہلیت میں نوحہ ایک بہت مشہور چیز تھی. نوحہ کہتے ہیں کہ میت آدمی کے مر جانے کے بعد میت کے محامد، اس کی تعریفیں، اس کے کارنامے اور اس کے فضائل بنا بنا کر کے بیان کر کے آدمی روتا جائے، چیخے چلائے اور اس کی خوبیاں بیان کرتا جائے، اس کو کہا جاتا ہے نوحہ. انسان صبر و ضبط کے بجائے اس انداز سے پیش آئے کہ یہ مر گیا تو سمجھتا ہے کہ اب کوشش کی دنیا ہی ختم ہو گئی. یہ جو انداز ہے اس سے اسلام نے منع کیا. جاہلیت میں یہ بڑا عام رواج تھا اور عورتیں باقاعدہ، عورتوں میں خاص طور سے نوحہ کرنا، اکٹھا ہو کر کے نوحہ کرتی تھیں، اور آج بھی نوحہ تقریباً اسی انداز کا لوگوں میں موجود ہے. دیکھتے ہوں گے ایک عورت کچھ بولتی ہے، پھر دوسری عورتیں اسی کو بنا بنا کر کے زور سے روتی، اور عرب لوگ کہتے واہ جبلا، واہ سیدہ، ہائے ہمارے بیٹے پہاڑ کے مانند، ہائے ہمارے سردار، چلے گئے ہمارا کیا ہوگا، اس قسم کی باتیں. اسلام نے اس کو سختی سے منع کیا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیح بخاری میں ہے کہ اللہ رسول نے فرمایا: لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ. لیس منا، ہم میں سے وہ انسان نہیں، یعنی ہمارے طریقے سے وہ خارج ہے. ہم دین اور شریعت جو لے کر کے آئے ہیں اس سے ایک الگ راستہ اختیار کر رہا ہے. کون؟ من ضرب الخدود، جو مصیبت کے وقت کسی کے موت پر یا اور کسی آفت پر اپنے چہروں کو وہ پیٹتا ہے. وشق الجیوب، اور اپنے گریباں پھاڑتا ہے. ودعا بدعوى الجاہلیہ، اور جاہلیت کی طرح وہ شور مچاتا ہے، چیختا اور چلاتا ہے.
ان تین قسم کے لوگوں سے نبی علیہ السلام نے اپنی بیزاری کا اظہار کیا. اور بخاری اور مسلم نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت کیا کہ اللہ اس نے فرمایا انا بریء ممن حلق وسلق وخرق، جو اپنا بال مڑاتا ہے، نکل دیتا ہے، کپڑے فاڑتا ہے، سینہ پیٹتا ہے، کوئی تعلق ہمارا ایسے لوگوں سے نہیں ہے. حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو کہتی ہے اللہ رسول نے ہم لوگوں سے بیعت لیا کہ نوحہ نہ کریں، یہی چیز ہے جو ان حدیثوں کے اندر آیا ہے. آج ماتم جو کیا جاتا ہے وہی ہے اصل میں نوحہ. حسن حسین کا جو ماتم کرتے ہیں وہ بھی اصل میں یہی ماتم ہی ہے، نوحہ ہے ایک قسم کا. اور اسلام میں سینہ پیٹنا، بال نوچنا، مصیبت کے واہ ویلا کرنا، یہ جاہلیت کی چیز تھی، اس سے ہمیں منع کیا گیا ہے. اگر علاقے میں کسی خاندان یا کسی مسلم برادری موجود ہے تو ہمارا اور آپ کا کام روکنا ہے، کیونکہ ان تمام اعمال کو اللہ کے رسول نے جاہلیت کے اعمال قرار دیا. نبی علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا ابغض الناس الی اللہ ثلاث، اللہ تعالیٰ کو تین قسم کے لوگ بہت ہی زیادہ ناپسند ہیں، بہت ہی زیادہ. نمبر ایک، ملحد فی الحرم. حرم کے اندر الحاد اور بے دینی پھیلانے والا، برائی پھیلانے والا. ابغض الناس الی اللہ ثلاث، سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نفرت کرتا ہے تین قسم کے لوگوں سے. نمبر ایک، ملحد فی الحرم، جو حرم میں بے دینی پھیلاتا ہے، برائی. نمبر دو، مطلب دم امرئ بغیر حق، ناحق کسی کا خون بہانا. نمبر تین، مبتغ فی الاسلام سنت الجاہلیہ، مبتغ فی الاسلام سنت الجاہلیہ، اسلام میں دوبارہ جاہلیت کو پسند کرنے والا. بہت جامع معنی حدیث ہے اور بہت بڑی یہ وعید ہے. ہمیشہ انسان اچھی طرح سے سوچے، جاہلی اسلام سے پہلے جو برائیاں منکرات موجود تھیں جس کو اسلام نے ختم کیا، جس سے روکا، انہیں کو کیا کہا جاتا ہے؟ جاہلیت، جن میں ایک نوحہ بھی تھا. جاہلیت میں، جاہلیت کی جن چیزوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹایا، 23 سالہ محنت کر کے ختم کیا، دوبارہ انہی چیزوں کو اچھا سمجھنے والا، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ مبغوض ہے. کیوں؟ اس نے ان چیزوں کو پسند کیا جو اللہ اس کے رسول نے ناپسند کیا ہے. ومبتغن فی الاسلام سنت الجاہلیہ. لیکن آواز نکال کر کے، محامد بیان کر کے، واہ ویلا کرنا، نوچنا، ہائے ہائے کرنا، یہ تو حرام ہے. لیکن چیخے چلائے بغیر اگر انسان کو رونا آ جاتا ہے مصیبت میں، پریشانی میں، کسی کی وفات اور
मुश्किलात में, तो इस्लाम ने इसको मना नहीं किया है। नबी अलैहिस्सलाम नौफा को हराम किए, मैयत पर रोना हराम करार दिया। साहबे कराम ने सुन लिया। जब हज़रत इब्राहिम का इंतकाल हुआ, आपके साहिबजादे नबी अलैहिस्सलाम भी रो रहे थे, आँखों से आंसू जारी थे। तो बाद साहबा ने कहा, या रसूलल्लाह, आपने तो मना, आप तो मना करते हैं, आप क्यों रो रहे हैं? तो अल्लाह ने फरमाया, हम रो के ये मोहब्बत का तकाजा है, मोहब्बत का तकाजा है कि रोना आ गया। हम नौहा नहीं कर रहे हैं, हम चीख चीख करके रो बतकल्लुफ नहीं रो रहे हैं। इस्लाम रोने की इजाज़त देता है, नौहा और मातब की मुखालफत करता है, मना करता है। इस तरह से मुतअद्दिद अहादीस हैं। आज हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस किस्म की चीज़ें रायज हैं, बल्कि अगर किसी के यहाँ मैयत हो गई है, उसके यहाँ रोने के लिए औरतें ना पहुँचें, तो सोचती हैं कि फिर हमारे यहाँ मैयत होगी तो वो भी कोई, हमारे यहाँ भी कोई रोने के लिए नहीं आएगा। आज ऐसे हिंदुओं के अलावा मुसलमानों में रवाज मौजूद है, हाँ, बहुत ज़्यादा। इसीलिए कहते हैं कि कोई खातून पान खाती हुई, चबाती हुई बेटे के साथ खूब हंसती बोलती रास्ता तय करती हुई आ गई, और जब मैयत के घर करीब पहुंची तो ऐसी चिल्ला रही तो मालूम पड़ता है कि इन्हीं के शौहर मरा हुआ है। बच्चा साथ में बैठा था, बेटा तंग दंग रह गया, अभी तो कुछ खामोश। जब रो धो करके वापस आने लगी तो कहेंगे, अम्मी जान, आप इतना ठीक ठाक कर रहे थे, आप क्यों रोने लगे? बेटे अगर न रोती, रो नहीं रही थी, बस आवाज़ निकाल रही थी, क्योंकि बेटे कहीं तुम्हारे बाप का इंतकाल हो जाए, वो नहीं आएगी रोने के लिए, इसीलिए हमें रोने के लिए आना पड़ता है। यानी रोना भी नहीं, वो बिल्कुल क्या है, बनावटी है। और गैर मुस्लिमों में तो आम ही है नौवा, मुसलमानों में बचना चाहिए। चलो, मुसलमानों में क्या है? अल्लज़ीन इज़ा असाबत मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और अगर है तो अल्लाहुम्मा अज़िनी फ़ी मुसीबती व अख़लिफ़ ली ख़ैरम मिन्हा। इस किस्म की दुआएँ पढ़े, सब्र व ज़ब्त से काम ले। अगर इसके बावजूद रोना आ जाता है, आँख से आंसू या बेसाख्ता आवाज़ थोड़ी सी निकल गई, तो शरीयत में इसकी कोई ममानियत नहीं है, ये नौहा में शामिल नहीं है। चलो, वान उमरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मैयत युअज़्ज़ब फी क़ब्रिही बिमानी अलैह। हज़रत उमर इब्न अल ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि अल्लाह रसूल ने फरमाया, अल मैयत युअज़्ज़ब फी क़ब्रिही, मैयत को उसके कब्र में उसको अज़ाब दिया जाता है मैयत पर नौहा करने की वजह से। मैयत पर नौहा करने की वजह से किसको अज़ाब दिया जाता है? मैयत को। अल मैयत युअज़्ज़ब फी क़ब्रिही बिमा निहले, नौहा करने वाले जो करते हैं उसके अजीद वाकारिब, उस नौहा की वजह से मैयत को क्या होता है? अजाब दिया जाता है, और मैयत को तकलीफ होती है उससे। आदमी यही सोच ले जब भी नौहा नहीं करेगा कि हमारी मैयत को तकलीफ होती है। ए बुखारी मुस्लिम की रवायत है, मुत्तफ़क़ अलैह है। वलहुमा, और बुखारी और मुस्लिम ही में इस तरह इसी तरह की हदीस मुगीरा इब्ने शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से भी है। मैयत को अजाब दिया जाता है, उसकी शक्ल क्या होती है? एक शक्ल तो ये है कि नौहा करने वाले जब
अपने मैयत की कोई खूबी बयान करके चीखते थे, रोते हैं, तो फरिश्ता घूंसा मारता, तुम ऐसे ही हो। अल्लाह अकबर। फरिश्ता, वाह जबला, आहा हमारे पहाड़ पे जैसे बेटे। तो फरिश्ता खींच करके मारता, तुम पहाड़ की तरह हो। नौहा करने की वजह से, एक नौहा करने की वजह से मय्यित को इस तरह से आज़ाब की शक्ल ये है। अगर दूसरी शक्ल ये है कि अगर मय्यित को मालूम है, एक घर का रस्म रवाज होता है, अगर मय्यित को मालूम है कि हाँ हमारे यहाँ नौहा होता है, गरचे वो नहीं चाहता लेकिन समझता है कि हाँ हमारे रिश्तेदार इकट्ठा होते हैं तो नौहा करते हैं, यह हमारी माँ करेगी, हमारी बीवी करेगी, अगर उसको मालूम है कि लोग नौहा करते हैं बराबर, अगर उसने रोक दिया, किसने, मैयत ने, मैयत ने मना किया, खबरदार देखो मेरे ऊपर कोई नौहा ना करे, सख्ती से मना कर दिया, बेजारी जाहिर कर दी, लेकिन फिर भी उसके मैयत के बाद, मर जाने के बाद अगर नौहा करेंगे तो मैयत को कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी, क्यों, मैयत उनको मना किया था, रोका था। लेकिन अगर खामोश हैं और मालूम है कि हाँ ये गलत काम करेंगे और रोकता नहीं, तो मैयत को पूरा पूरा अजाब होगा और फरिश्ते मारेंगे और कहेंगे तो ऐसा ही था। इसलिए जिनके इलाकों में नौहा का रवाज है, जिसके ख़ानदान में, जिसके कौम और कबीले में, सबसे बेहतर चीज़ ये है कि उनको समझाएं, रोकें, मना करें, और अगर बाज ना आए तो कम से कम इतना कहें, खबरदार मेरे मरने के बाद हमारे ऊपर नौहा नहीं करना, दिल से मना कर दे और बेजारी जाहिर कर दे। अगर ऐसा ना किया तो फिर मय्यित को अजाब होगा नौहा की बिना पर। हजरत वान कुछ हो कहना, वान अनस इब्न मालिक, यही है ना, वान अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु قال शहिदतु बिंतन لرسول الله صلى الله عليه وسلم تدفن ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس عند القبر فرأيت عينيه تدمعان। الله اكبر। देखा आपने, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, नबी अलैहिस्सलाम की एक बच्ची का इंतकाल हुआ तो मैं भी जनाजे में शिरकत किया। जब शिरकत किया तो मैंने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम की साहिबजादी को लोग दफना रहे हैं, कब्र में उतार रहे हैं, दफना रहे हैं, और नबी अलैहिस्सलाम कब्र के किनारे बैठे थे, जारिश थे। अनस बिन मालिक कहते हैं, मैंने उस मौके पर नबी अलैहिस्सलाम की आँख मुबारक को देखा, तदमान, तो मैंने देखा कि आप रो रहे हैं और आपके दोनों आंखों से आंसू बह रहे हैं। इससे पता चल गया कि नौहा की ममानियत है, जबान से चीख करके जबान से रोने की ममानियत है, अगर इंसान खामोशी के साथ हर किस्म के गलत अल्फाज से बचते हुए अगर वो रो भी लेता है अपनी मुसीबत में अपने मैयत पर, तो इसमें कोई मुद्दा का कोई हर्ज नहीं। नबी अलैहिस्सलाम देखो क्या कर रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम हंस रहे थे, रो रहे थे, बेटी की मोहब्बत में, जुदाई में किनारे, कब्र के किनारे खड़े हैं और बाकायदा नबी अलैहिस्सलाम रो रहे थे, आंखों से आंसू बह रहे थे। यहां से एक बड़ी अजीब सी चीज है, इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह नकल करते हैं,
और आज भी मौजूद है। यहाँ हमने शारजा में देखा है, शारजा में देखा। कुछ लोगों के यहाँ मीत होती तो हंसते रहते हैं। यहाँ देखा, शौहर का इंतकाल हुआ, शौहर की लाश रखी है, सारी औरतें रिश्तेदार इज़ाज़त किया ले यार, खूब हंस रही है, बिल्कुल मान पड़ता है इसको कुछ हुआ ही नहीं है, कुछ हुआ नहीं है, किसी और का बच्चा मरा हुआ, इसका कुछ बच्चा ही नहीं, इसका शौहर मरा ही नहीं है। हंसती बोलते वही टीप टाप का कपड़ा, सब कुछ वही, और शौहर की लाश रखी हुई। बड़ी हैरत हुई कुछ लोगों को कि पहली मर्तबा देखा इतना मजबूत दिल वाली औरत, कि शौहर का इंतकाल हो और मेकअप करके घर में घूम रही है, आने वालों को आती तो या दूसरी औरत है तो आती है इबादत के लिए, यहाँ आती हैं तो चाय और बिस्कुट बराब तैयार कर करके किचन से ला ला के दे रही, हंस रही है, बोल रही है। बड़ी हैरत हुई। एक की हिम्मत पड़ी, उसने पूछी, कहते हम तो खुश हैं, खुश हैं। बाद में पता चला वो औरत बज़ाहिर कहती है सिराते मुस्तकीम, लेकिन वो पक्के दर्जे की तसव्वुफ और सूफियत में बहुत दूर जा चुकी है। तो सूफियों के यहाँ या देखें आज बुजुर्गों के यहाँ आप देखें तो ऐसी ऐसी कहानियाँ सुनेंगे जो कभी जिंदगी आप तो नहीं गढ़ सकते, लेकिन वो गढ़ लेते हैं पूरी कहानियाँ। तो ये कहानी किसी ने गढ़ी और इस तरह से बात पूछा कर दिया, पेश कर दिया। अब औरत रोती नहीं, हंस रही है मज़े में, मालूम पड़ता इसका शौहर ही नहीं मरा है, कोई गम नहीं। तो तसव्वुफ़ के लाइन में घुसी हुई थी वो, और सूफियों के बारे में आया कि फ़लाँ का बेटा मर गया तो हंस रहा था वो, यानी इतना वो अल्लाह ताला के फरमाबरदार थे। इस किस्म के बहुत सारे वाक़यात जो हैं उनको नकल करने के बाद हाफिज इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाही अलैह, ये इब्न तैमिया के बड़े शागिर्दों में से, इनकी किताब ज़ादुल माद फ़ी हदी खैरिल इबाद, बेहतरीन किताब है, ज़ादुल माद फ़ी हदी खैरिल इबाद। ये कहते हैं कि नबी अलैहि सलातुस्सलाम से ज़्यादा सब्र करने वाला और अल्लाह ताला से ताल्लुक़ कायम करने वाला कोई दूसरा नहीं था, लेकिन इतना इल्म, इतना तकवा, इतना जुहद, सब कुछ होने के बावजूद बेटा मरा तो आप रो रहे थे, रो रहे थे। तो इब्नुल क़य्यिम कहते हैं मुसीबत में इस किस्म की बातें आ जाना और मुसीबत और आफत में रोना, ये सुन्नत अंबिया है, नबी का तरीका यही था। और यही सबसे बड़ा कमाल है कि एक तरफ औलाद से भी मोहब्बत, और किससे मोहब्बत, अल्लाह से, माँ बाप से, अपने कंपनी अपने कारोबार से मोहब्बत हो, और अल्लाह से भी मोहब्बत हो। अगर किसी चीज़ की मोहब्बत दिल में ना हो तो फिर अल्लाह के मोहब्बत की कोई कदर नहीं, क्यों, तो अल्लाह तो करना ही करना है आपको। मसला तो है कि मोहब्बत टकरा रही है, अल्लाह की मोहब्बत, रसूल की मोहब्बत, और इधर औलाद की मोहब्बत, बीवी की मोहब्बत। ये असल में यहाँ बात सुन्नत के ख़िलाफ़ हो जाती है। सुन्नत क्या है? सुन्नत औलाद की मोहब्बत हो। नबी अलैहिस्सलाम बहुत औलाद से मोहब्बत करने वाले, अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले, कोई दुनिया में है ही नहीं, लासानी है आप। लेकिन इसके बावजूद बेटा इब्राहिम मरा, गोद में लिए हैं,
और आंखों से आंसू बह रहे हैं। तो इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह नकल करते हैं, अल्लाह की रसूल की सुन्नत ये है, और ये बड़ी दिल उगड़दा की बात है। और वो जो है सूफियों की मोहब्बत औलाद पर, इसलिए उनको रोना नहीं आता कि औलाद की मोहब्बत नहीं, सिर्फ मोहब्बत किसकी दवा, अल्लाह की मोहब्बत। जब सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत और औलाद की मोहब्बत नहीं तो कोई इम्तिहान होता नहीं। नबी अलैहिस्सलाम औलाद से मोहब्बत की रो रहे हैं, तो औलाद की मोहब्बत पर रोना याद करना ये नौहा नहीं है, ये क्या है, नबी अलैहिस्सलाम का तरीका। हाँ, चिल्ला चिल्ला करके ज़ोर ज़ोर से मैयत के महाबिद और ख़ूबियाँ बयान करके उनको आप इस तरह से आप रोएं बुलंद आवाज़ से, उसको कहा जाता है नौहा। यहाँ कुछ भी नहीं, नौहा है ना कुछ। नबी अलैहिस्सलाम बच्ची दफनाई जा रही है और आप किनारे खड़े होकर के रो रहे हैं मोहब्बत में, जुदाई में। तो ये नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है, इसलिए कहा जाता है। देखो, एक इंसान जिसके अंदर बुराई करने की सारी सलाहियत ही ख़त्म हो गई है, अब वो बुराई से बचेगा तो क्या कमाल। अब तो बुराई करने की सलाहियत ही चले, कमाल तो है कि बुराई करने की सलाहियत मौजूद है, फिर भी आप अल्लाह के डर से बुराई छोड़ दें, यह है असल में। तो ये हमेशा नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत ख्याल रखा जाए। तसव्वुफ, ये सारी चीज़ें जो हैं इनसे कोई खैर नहीं, और ये बहुत सारे मकामात पर सुन्नत को छोड़ करके अपने बूढ़ों बड़ों और बुज़ुर्गों के तौर तरीक़ों को सुन्नत समझ लेते हैं। तो औलाद की मोहब्बत पर, मैयत की मोहब्बत में, माँ हो, बाप हो, दोस्त अहबाब हो, अगर इस तरह से आँख में आंसू आ जाए, आप रो लें, तो शरान कोई मज़ा का कोई हरज नहीं है। ये अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के रवायत का मकसद है। और इसी हदीस से भी मालूम पड़ गया कि कब्र अगर तैयार नहीं है तो आप कब्र के किनारे बैठ कर के भी कब्र को देख सकते हैं, और कब्र की खुदाई करने वाले अगर उनसे कुछ मिस्टेक हो रही तो आप बैठे बैठे वहाँ समझा सकते हैं, बता सकते हैं। ये हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखा जाए। वांजा बिन रदी अल्लाह तआला अन्हु अनि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا تدفنوا موتاكم بالليل الا ان تضطروا الا ان تضطروا। جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث، اللہ کے رسول نے فرمایا لا تدفنوا موتاكم بالليل، اے لوگو تم رات کو اپنے مردوں کو نہ دفناؤ، رات کو دفنانے سے منع کیا ہے، इल्ला अंतरु मगर ये कि तुम्हारे लिए कोई दुश्वारी हो, परेशानी हो, तब तो दिन का इंतज़ार करें, वरना अगर कोई ख़तरा है कभी असल में लाश की भी कई कैफियत होती है। आज हॉस्पिटल से बाद लाशें ऐतिहासिक, उनका बदन पूरा ख़त्म रहता है, सड़ा हुआ रहता है, कभी कभार तो मैयत को नहलाना मुश्किल हो जाता है, इतना वो जिसमें। तो मौत, मैयत को ऐसे मौके पर रात को दफनाया जा सकता है किसी भी वक्त हो, और आज तो बड़ी शक्लें हैं। आज मैयत हुई है अमेरिका के अंदर, और लाश कहाँ लाई जा रही है, पाकिस्तान के अंदर मसलन।
अब लाश वहाँ से आए, अगर दो चार घंटे रख दें उसमें भी लाश के ख़राब होने का डर है। क्यों? कभी कभार तो यहाँ चार पाँच दिन लाश पड़ी रहती है, तब कहीं जाने की कार्रवाई मुकम्मल होती है। अगर कोई इस तरह से उधर हो जाए तब तो दिन में दफनाओ, रात में दफनाओ। अगर कोई उधर नहीं है तो हत्तन इम्कान रात को दफनाने से बचा जाए। जमहूर अहले इल्म के नज़दीक रात में दफनाना जायज़, जमहूर अहले इल्म के नज़दीक। उसकी कई वजह, कहा जाता है खुद नबी अलैहिस्सलाम को भी रात ही में दफनाया गया, अबू बकर रात में दफनाया गया। कितने सहाबे कराम थे, मौत दिन में हुई लेकिन दफनाया कब गया? रात में। तो अगर मकरूह होता, नापसंद होता तो सहाबे कराम क्यों ऐसा करते? इसका मतलब कि रात को आप दफना सकते हैं, लेकिन अगर मैयत रखने के लायक है, मैयत को कोई नुकसान नहीं या और कोई उधर नहीं, तो ऐसी सूरत में आप मैयत को रात ही में दफनाएं। अगर कोई ख़तरा है, मिसाल के तौर पर आज लाश चलती है कहीं बाहर से, घर आते आते ख़राब, आप ही के यहाँ मैयत हुई है और अपने शहर में दफनाना है, कर्फ्यू नाफिज है, होता है ना ऐसे, कर्फ्यू नाफिज होता है। और कुछ मुश्किलात हैं, बारिश हो रही है, सैलाब आया हुआ है, दफनाने का मौका नहीं लग रहा है, तो इंसान थोड़ा सा इंतज़ार कर ले और रात को दफनाने की बजाय कब दफनाए? दिन को। वजह ये बयान करते हैं कि रात को दफनाने में हो सकता है मैयत के जनाजे में लोग सब शिरकत ना कर सकें। अब आज तो अल्हम्दुलिल्लाह रात दिन सब बराबर है, लेकिन आज से 50 साल पहले देखते तो सूरज गुरूब हो गया, अब रास्ता नजर ही नहीं आता कि आदमी कहाँ जाए, तो सारी मुश्किलात थी कि दिन में रात को अगर दफनाया जाए तो ना आदमी आते हैं और ना आए हुए लोग वापस हो सकते हैं, ये बड़ी मुश्किलात होती थी। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन रात दिन सब बराबर है, तो जहाँ कोशिश ये की जाए कि मैयत के जनाजे में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ जाएं, शरीक हों, जितने लोग ज़्यादा होंगे, जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ही ज़्यादा दुआ करेंगे, पता नहीं अल्लाह ताला किस बंदे की दुआ उसके हक में कबूल कर ले। ला तदफिनु मौताकुम बिललैल इल्ला अन तस्तरु, मैयत को दिन में नहीं दफना, रात को नहीं दफनाओ इल्ला ये कि दफनाने के लिए कोई मजबूर हो जाए, समझ गए ना, हद तल इम्कान बचा जाए। लेकिन अगर कोई ख़तरा नहीं है तो हमने कहा हज़रत अबू बकर, उमर, बहुत सारे सहाबे कराम का गुस्ल कब हुआ है? रात में हुआ है। चलो अल हदीस وعن عبد الله بن جعفر قال لما جاء نعي جعفر حين قتل النبي صلى الله عليه وسلم حين قتل ها अच्छा हाँ वास्लो फी मुस्लिम, हदीस इब्न माजा के, लेकिन इसकी असल कहाँ है? और उसमें है ज़ाजारा अन युक़बर अर्रजुलु बिल्लैल हत्ता युसल्ला
یصلی علی، اچھا کہ یاد دلا دی. اور نبی علیہ السلام نے جو صحیح مسلم کی ہے واسطو فی مسلم، ہاں زجر ان یقبر الرجل باللیل حتی یصلی علی، جو دوسری روایت ہے اس میں بڑی وضاحت ہے، اللہ کے رسول نے رات کو دفنانے سے منع کیا جب تک کہ نماز نہ پڑھ لی جائے. یعنی اب حدیث کا مطلب کیا ہوگا کہ رات کو جنازہ یعنی میت ہوئی، میت ہو گئی ہے، اب سوچتے ہیں کہ جنازہ تو نہیں پڑھی گئی ہے، سوچتے چلو دفنا دیں جنازہ بعد میں ہو جائے گا، تو ایسے میت کو نہیں دفنا سکتے. اور اگر نماز پڑھ لی جائے، میت کی نماز پڑھ لی جائے اور نماز جنازہ کے بعد دفنایا جائے تو شرعاً کوئی مضر کا کوئی حرج نہیں ہے. یعنی معلوم پڑتا ہے بعض شرح کے تصریح کے مطابق کہ لوگوں نے میت کو رات کے وقت دفنا دیا بغیر جنازہ پڑھے، اگر جنازے کی نماز پڑھ کے دفنائے ہوتے رات کو تو شاید اللہ کے رسول منع نہ کرتے. اس لیے زجر اللہ کے رسول نے ڈانٹا، منع کیا کہ رات کو میت کو نہ دفنایا جائے جب تک کہ جنازہ نہ پڑھ لی جائے. چلو وعن عبداللہ ابن جعفر، عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما جاء نعی جعفر، حضرت جعفر تیار کی جب موت کی خبر آئی کہ شہید ہونے کی، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اصنعوا لآل جعفر طعاما، لوگو آل جعفر کے لیے گھر والوں کے لیے کھانا تیار کرو. فقد اتاہم ما یشغلہم، چونکہ ان کے گھر والوں کے پاس وہ خبر آ گئی ہے جس نے اپنے اندر مشغول کر لیا ہے، کسی کے اندر کھانے پکانے کا ہوش باقی نہیں ہے. اس حدیث کے بارے میں یہ سمجھنا ہے اصل میں، اور یہ بڑی اہم ہے، بڑی اہم حدیث ہے جس سے ایک بڑا مسئلہ ثابت ہے، اور آج بالکل مسلمانوں میں بڑے بہت سارے مسلمانوں میں الٹا ہو گیا ہے. جب جعفر تیار کے موت کی خبر آئی تو اللہ کے رسول نے لوگوں سے فرمایا دیکھو ابو جعفر کے ہاں میت ہو گئی ہے، جعفر تیار کے ہاں بیوی بچے صدمے میں ہوں گے، مشغول ہوں گے، لوگ آ جا رہے ہیں، اس لیے تم لوگ کھانا پکا کر کے جعفر تیار کے گھر میں بھیج دو. ٹھیک ہے نا، آسان، کوئی عیب نہیں تھا. لیکن یہ چیز آگے چلتے چلتے کچھ کا کچھ بنا دیا گیا. سنت ہے، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ میت کے گھر میں کھانا پکا کر کے بھیجا جائے، اللہ رسول نے فرمایا، اور آج میت پکا کر کے لوگوں کو کھلاتا ہے. بالکل الٹا. اس حدیث حضرت جعفر تیار کی شہادت کا بڑا ایک حیرت ناک واقعہ ہے، اس کو ہم چاہتے ہیں بتا دیں اسی بہانے تھوڑا سا اور علم دوسری چیزوں کا بھی ہو جائے. ہجرت کے
आठवें साल मक्का फतेह होने के पहले पहले आठवें साल नबी अलैहि सलातु सलाम ने 3,000 की फौज, नबी अलैहि सलातु सलाम ने दावत नामा भेजा। सुलह हुदैबिया के बाद से जब इत्मीनान हो गया, जंग बंदी हो गई, तो नबी अलैहि सलातु सलाम जो बड़े बड़े बादशाह थे, बादशाहों के पास इस्लाम का दावत नामा भेजा कि अल्लाह ने हमको रसूल बनाया है और आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि सब लोग कलमा पढ़ करके मुसलमान हो जाएं। उस वक्त आज का ये मौजूदा उर्दुन वगैरह जो है, ये सारा इलाका रोम का था। रोम सुपर पावर था ना, रोम की हुकूमत थी, रोमियों की, और सबके ईसाई थे। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना दावतनामा लेकर के भेजा हारिस अल अज़दी रदी अल्लाह ताला अन्हु से। ये गए और शाम के इलाके, उर्दुन के इलाके में एक जगह थी मूता। क्या? मूता, मूता जगह का नाम है। वहाँ गए, चूँकि यहीं मूता ही में जो रोम का गवर्नर होता था, आज के इस्लाम में वज़ीर आला सूबाई, तो इस इलाके का वही वज़ीर था, वही देखभाल करता था। ईसाई था। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना दावतनामा हारिस अल अज़दी रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़रिए रोम के गवर्नर और वज़ीर आला शुरहबील जो था उसके पास भेजा। जब हारिस रदी अल्लाह ताला अन्हु दावतनामा ले गए तो पढ़ा, उसने कहा पकड़ो इसको, गिरफ्तार कराया। सफ़ीर थे, सफ़ीर का कत्ल करना कभी जायज़ नहीं होता। उसने गवर्नर ने पकड़वाया, पकड़ो इसको, और फिर गर्दन मार दी। हारिस अज़दी रदी अल्लाह ताला अन्हु की गर्दन ज़ालिम ने मार दी। नबी अलैहिस्सलाम को इत्तला मिल गई, सफ़ीर को कत्ल करना बहुत बड़ा जुर्म था। आपने 3,000 की फौज तैयार की और यही सबसे बड़ी फौज जिंदगी की आपकी थी अभी तक। 3,000 लड़ने वाले फौजियों को भेजा, इंतकाम लेना है। क्यों? उसने किसका किसको कत्ल किया है? आज दुनिया उसको छोड़ देगी। आज बड़ी अजीब सी दुनिया है। तुम किसी से, तुम्हारे साथ कोई कहे कुछ करे, उसकी तहकीक नहीं, बस भाई इतने देर इतने शरीफ आदमी हो गए, उसको थप्पड़ मार दिए। और थप्पड़ क्यों मारे? वो आज चोरी का पाकिट मार रहा था। आज हक को छुपाते हुए लोगों में बड़ा अजीब मिजाज बना हुआ है कि एक तरफ की बात को खूब उछालना। शुरहबील के पास जब 3,000 की फौज नबी अलैहिस्सलाम ने भेजी, मूता की तरफ भेजी और हुक्म दिया 3,000 की फौज जाए और खून का बदला लेना है। क्यों? उसने कत्ल किया है सफ़ीर को। ईसाइयों को बड़ा गुस्सा आया। तकरीबन 2,00,000 फौजी इकट्ठे, कितने इधर 3,000 और उधर 2,00,000, फिर रूम के फौजी, मालदार मुल्क जिसके पास असलहे भी थे। नबी अलैहिस्सलाम ने 3,000 की फौज दी और उस पर जैद बिन हारसा को
सिपह सालार बनाया, अमीर कहा जाओ लड़ो। जब ये लोग जाने लगे तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया देखो सबसे पहले हम जैद बिन हारसा को बनाते हैं। जैद बिन हारसा के बाद अब्दुल्ला बिन रवाहा या जाफर तैयार अगर शहीद कर दिए गए तो अब्दुल्ला इब्ने रवाहा, ये तीन सहाबी का नाम मुकर्रर कर दिया किसके लिए, हाँ सिपह सालार के लिए। गए, जंग छिड़ गई, बज़ाहिर जंग का तो कोई मुकाबला, दो लाख फौज उनकी, इधर सिर्फ 3,000, उधर 2,00,000 और इधर 3, कोई तुकी नहीं था। लड़ाई शुरू हुई, बड़ा ज़बरदस्त मारका पेश सामने था, हजरत जैद बिन हारसा शहीद कर दिए, शहीद हो गए। अमवात हुई कुछ लेकिन ये शहीद कर दिए गए। ये शहीद हुए तो नबी अलैहिस्सलाम जिनका नाम लिया था जाफर तैयार, इन्होंने झंडा उठाया, इन्होंने मुकाबला शुरू किया। ये इस तरह से वो लड़ रहे थे माशाल्लाह, लेकिन वक्त आया और जाफर तैयार लड़ रहे थे, पीछे से कोई ईसाई फौजी आया जिसने झंडा जिस हाथ में पकड़े थे उसी पर हाथ काटा ताकि झंडा गिर जाए। झंडा गिर जाने का मतलब क्या है, शिकस्त। जोर से मारा, 3,000 इधर उधर बिखरे, हजरत जाफर तैयार ने फौरन झंडा नहीं गिरने दिया, इस हाथ में पकड़ लिया और मुकाबला कर रहे, पकड़ लिया। चूंकि निहत्थे हो गए थे, ताक में था, फिर एक जालिम ने ये हाथ भी काट दिया, लेकिन कमाल था कि झंडा नहीं गिरने दिया, इन्होंने झंडे को बाकी था ना तो मोटा जो दबा लिया। आखिरकार जालिम ने इस तरह से मुकाबला करते हुए, जालिम ने आकर के पीस पर पीछे से ऐसा मारा कि इनके दो टुकड़े हो गए, जाफर तैयार के दो टुकड़े हो गए। एक सहाबी थे अब्दुल्ला बिन रवाहा तेसे, उन्होंने झंडा फौरन इनके जमीन पर गिरने के पहले पहले झंडा उठा लिया, झंडा मुसलमानों गिरा नहीं। अब्दुल्ला बिन रवाहा जबरदस्त मुकाबला किया लेकिन वो भी शहीद कर दिए गए। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि जब ये तीनों शहीद हो जाएं तो सारे मुसलमान जिसको पसंद करेंगे वो बना लेंगे। अब ऐसे खतरनाक मौके पर लोगों ने खालिद इब्न वलीद को मुंतखब किया। खालिद इब्न वलीद आए, तैयार हुए और जबरदस्त जंग का मुकाबला, जंग में मुकाबला शुरू। उनके यहां अमवात ज्यादा हो रही थी, इधर भी कम, बहुत कम। बड़ा जबरदस्त मुकाबला किया खालिद इब्ने वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने। अब्दुल्लाह बिन रवाहा के बाद मुसलमानों ने किसको बुलाया, खालिद इब्ने वलीद ने झंडा पकड़ लिया, लड़ाई शुरू हुई। इन्होंने कुछ फौज को मुनज़्ज़म भी किया और आलम यह था, कहते हैं खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, 9 तलवारें हमारी टूट गईं,
लड़ते लड़ते कितनी तलवारें, आखिर में कोई यमन का बना हुआ भाई, जैसे यहाँ कहते हैं क्या कहते हैं, चारा काटने वाला हो, रहती आती है ना हंसुआ छोटे से, वही था, उसी से मुकाबला शुरू। ज़बरदस्त, किसी भी सूरत से खालिद बिन वलीद मुस्लिम फौज को वहाँ से निकालने में कामयाब हो गए, क्योंकि कुछ तुक ही नहीं पड़ रहा था कि इतनी बड़ी फौज आ गई थी वो, और उनके यहाँ फौज और पहुँचने का चांस है, और मुसलमान तो ही इतनी दूर गई हूँ, 800 मील किलोमीटर तक, इवन 800 किलोमीटर दूर है मदीने से। बहरहाल बचाने में कामयाब हो गए, रात हुई जंगबंदी हो गई, रात को हो जाता ना तारीकी में ख़त्म, जख्मियों की मरहम पट्टी हुई, जो कुछ था हुआ। खालिद बिन वलीद बेचारे रात भर सोचते थे क्या करें, पीछे हटना भी नहीं था, और उन पर फतेह भी बहुत मुश्किल नजर आ रहे थे। दूसरे दिन सुबह फिर मैदान में लड़ाई शुरू हो गई, शुरू। लेकिन आज रात भर खालिद बिन वलीद तरतीब सोचे कैसे करें कि इनको हम पीछे हटाएं, तो आज इन रात भर इन्होंने फौज को खूब फैला दिया और थोड़ा थोड़ा जोड़ दिया, कुछ को आगे और कुछ को पीछे, और पीछे वालों के एक साथ नहीं है, धीरे धीरे आना ललकारती हुई, ताकि पता चले कि कोई बहुत बड़ी फौज पीछे से इनकी मदद के लिए पहुंच रही है। जंग शुरू हुई, लड़ रहे हैं, इधर से ललकारते हुए फोड़ दिया उनको इधर उधर, ज़बरदस्त मुकाबला। रेगिस्तान तो था ही, खालिद बिन वलीद उनको भगाते कुछ दूर, फिर लौट करके अपने साथियों को लेकर के सोचते कि पीछे हट जाएं ताकि मुसलमानों के जाने नुकसान कम हो। खालिद बिन पीछे लाते रहे, पीछे लाते रहे, और अल्लाह ने सनुल की फी कुलूब अल्लज़ीन कफरू रुबा, अब काफिर ये कहते हैं ईसाई, ये कल तक तो फिर आज पीछे क्यों जा रहा है, इसका मतलब कि पीछे इन्होंने कोई ज़बरदस्त कार्रवाई करेंगे और फौज छुपा रहे, हम इसलिए पीछे जा रहे हैं कि हम लोग वहाँ पहुँच जाएँ तो हमको ये चारों तरफ से घेर लें। अल्लाह ने ऐसा रूप डाला कि अब धीरे धीरे वो पीछे, और ये लोग अपनी जगह पर ललका आओ आओ ललकारते रहे। रूमी जो है उनका फौजी नुकसान, बहुत लोग मारे गए और चले गए, 6-7 आदमी मुसलमानों के मरे बस। उसी दिन से खालिद रज़ी अल्लाह तआला को सैफुल्ला कहा गया। तो इस तरह से वो इस जंग को जंगे मूता कहते हैं। इस जंग के अंदर हजरत जाफर तैयार की जब शहादत की खबर आई तो घर वाले बड़े गमजदा थे, तो अल्लाह रसूल ने फरमाया था इसनाऊ ले आले जाफर तआमन, ऐ लोगो आले जाफर के यहाँ खाना पकाकर भेजो, खाना तैयार करो और किसके यहाँ भेजो, जाफर तैयार। फकद अता हूँ, क्योंकि उनके पास यहाँ ऐसी खबर आ गई है कि जिसने सबको अपने अंदर क्या कर लिया है, मशगूल करके परेशान कर रखा है, यानी उनके यहाँ मैयत है, शहादत हो गई है, इसलिए खाना बना करके तुम लोग उनके यहाँ भेजो। आ गई बात, यही हदीस है। इसके अलावा और कुछ हैं जिसमें हमें ये हिदायत दी गई किताबुल जनायद में कि मैयत के लोगों को चाहिए कि मैयत के घर कम से कम एक दिन या दो दिन या ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन तक तो बराबर खाना भेजते रहें, कभी एक रिश्तेदार, कभी दो रिश्तेदार, कभी पास पड़ोस को भी। अलहमदाबाद की देखा कुछ भी हो, ये अपने यहाँ इसका बड़ा अहतमाम होता है,
है कि नहीं अबू भैया, कैसा भी हो इसका होता है ना बड़ा एहतमाम होता है, आपके पड़ोस में दुश्मन भी होगा तो वो ये होता है कि हाँ बल्कि तुम तो जानने नहीं होगे, तुम तो यहाँ के बल्कि अपने घर में नहीं तो खाना लेके आते हैं और समझदार औरतें जो होती हैं पड़ोस पास पड़ोस की वो लेके आती हैं और मरीज की घर वाली औरतों के साथ बैठ करके खिलाती हैं। ऐसा नहीं कि पकड़ाई चली, क्यों मालूम है गम में है शायद कि खाना रखे हैं खाएंगे नहीं, तो अल्लाह मैंने देखा बैठा करके खिलाती हैं वो। ये चीज़ अपने यहाँ हमने देखा बहुत है, और बल्कि कभी कभार ऐसा होता कई आदमी तैयार हो जाते हैं कि भाई ऐसा करो तीन दिन तक दिए, तीन दिन तक उनका हक है। जैसे कि कहा गया हदीस में आया जाफर तैयार के यहाँ खाना बना करके भेजो, ये सुन्नत हमको अपनानी चाहिए। लेकिन आज दुनिया में मामला इसके बिल्कुल बरअक्स हो गया, आज मैयत के यहाँ खाना पकता है और बाहर से आने वाले लोग, बाहर क्या पास पड़ोस सबके लोग खाना खाते हैं, और यहाँ भी बहुत ज़्यादा है, यहाँ मैयत हो जाएगी, जनाजे और तदफीन के पहले ही बड़ा बड़ा पतीला बावर्ची और ये सब पचासों नहीं सैकड़ों आदमी के खाने का इंतजाम मैयत के तरफ से शुरू हो जाता है। और फिर बहाना क्या, अरे साहब बाहर से आए हुए लोग हैं ना, है ना, कि कोई ऐसा उधर नहीं है, बाहर वाले लोग जो होते हैं उसी मैयत कुछ अजीद वकारी होते हैं, बाकी सब तो चले जाते हैं। तो ये चीज़ जो है मैयत के घर में खाना खाया जाए, मैयत के घर में पार्टी नुमा हो, और यहाँ तो बाकायदा खेमा लगाया जाता है, खेमे में खाने का इंतजाम होता है, मैयत के यहाँ से का खाना ये साबित नहीं है। मैयत के घर में खाना पहुँचाना और वहाँ के लोगों को खाना खिलाना ये असल में सुन्नत, ये हदीस में आया है, अल्लाह के रसूल ने इसी चीज़ से फरमाया इस नऊले आले जाफरा तआमा, आले जाफर के यहाँ उनके अहल वयाल के लिए खाना पकाओ और खाना भेजो, चूँकि उनके यहाँ अबू जाफर तैयार के वालिद का नाम क्या था, हाँ जाफर बिन अबी तालिब, अली हजरत अली के भाई, तैयार क्यों कहते हैं और जुल जनाहैन कहते हैं, क्या इनका लकब तैयार और जुल जनाहैन, जनाह जनाह। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया लोगों, अल्लाह के रसूल को बड़ी मोहब्बत थी इनसे, बहुत ज़्यादा इनसे मोहब्बत करते अल्लाह के रसूल। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया लोगो जंग मैदान में दुश्मनों ने इनके दोनों हाथ को काट दिए तो अल्लाह ताला ने उसके बदले जन्नत में इनको दो पर अता किए हैं, जिस पर से चलते नहीं बल्कि उड़ते हैं, अब उड़ते हैं, सारे जन्नती चलते हैं और क्या है ये उड़ते हैं, क्यों, इनके दोनों बाजू फी सबीलिल्लाह काट दिए गए थे, इसलिए जुलजनाहैन कहते हैं। और तैयार के माने उड़ना, हवाई जहाज क्या बोलते हैं, उड़ता है, तैर तैर परिंदे को, तो ये है जाफरे तैयार, इसे ले इनका लकब पड़ गया, या जुलजनाहैन। नबी अलैहिस्सलाम बहुत इनसे मोहब्बत करते थे, वल्लाह जिस दिन खैबर फतेह हुआ, खैबर फतेह हुआ ना जिस दिन, उसी दिन जाफर तैयार तो बहुत पहले हिजरत करके हबशा चले गए थे ना, मक्का तो छोड़ चुके थे, फिर हिजरत के सातवें साल सुलह हुदैबिया जो थी जिस दिन फतेह हुआ था उस दिन ये लोग पहुंचे हैं जाफर तैयार, इसलिए नबी अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुए थे उस दिन, एक तरफ खैबर फतेह और दूसरी तरफ इतने दिनों के बाद चचा दाद भाई जाफर तैयार आ रहे थे। अल्लाह फरमाया लोगो ला अदरी
افرحوا بفتح خیبر ام بقدوم جعفر. لوگو آج میں فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوں کہ مجھے کس بات پر زیادہ خوشی, خیبر کے فتح پر یا چچا داد بھائی جعفر تیار کی آمد پر. ایک عرصے کے بعد بھائی سے ملاقات ہوئی, یاد ہے, افرحوا بفتح خیبر ام او بقدوم جعفر. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتے رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.